let me finish it today here only. Okay. Let me start the chapter. I will get all the list. I will get all the list, name list, from Dhiren sir. Okay. It will take a lot of time. Let's start the chapter. First, let me know ki kuch samajh mein aa raha hai ki nahi aa raha hai. Any problem? Starting chapter? No, ma'am. आ रहा है. आ रहा है. No any problem. क्या आ रहा है? क्या आ रहा है? Will you please tell me what you are getting? Whatever I have taught previously. Any problem regarding the lesson, regarding any character like Mukesh, like Sahib-e-Alam, Savita and all? Koi problem nahi hai? No ma'am. No ma'am. Okay. Shall we start? Yes ma'am. Hai na flamingo? Yes ma'am. Flamingo and yes, ma'am. Today by hook and crook I'm going to finish this chapter anyhow. Okay. So okay, you all have books? किताबें आपने नॉट येट यू हैव परचेस्ड योर बुक्स डू यू हैव योर बुक्स मैम आर नॉट यस मैम है ना बेटा अर्लियर आई टोल्ड यू ना विदाउट टेक्स्ट बुक यू आर नॉट एबल टू यू हैव ओके तो शैल वी स्टार्ट आप आइए पेज नंबर नाउ कम टू द पेज नंबर 19 पे आइए आप तो वी वर हियर Little has moved with time, it seems, in Firozabad. Time has changed, you know. A little bit, there is some changes according to time. Years of mind-numbing toil, mind-numbing, dimaag ko sun karne wala. Theek hai? Toil, hard labor. Mind-numbing mane, that stops the working of the mind. What do you mean by mind numbing? That is stops the working of the mind. Okay. Toil, hard labor have killed all initiative. Initiative का मतलब क्या होता है? Going ahead, आगे जाना. तो इतना ज्यादा मेहनत करने के बावजूद भी they are not getting any chance, any opportunity to get rid of their poverty, to get rid from their poverty. वो थक गए मेहनत करते करते. They knows कि उनकी मेहनत का परिणाम, result, conclusion कुछ भी नहीं होने वाला है. Initiative and the ability to dream. इतना मेहनत करने के बावजूद भी if the result is zero, तो why to work? Why to have dream? क्यों हम सपने देखें जबकि हमको पता है कि हम सपने देख तो रहे हैं लेकिन उसे हम पूरा नहीं कर सकते हैं. We don't have any resources to fulfill our desire, our dream, our goal. So why to do the hard labor? इस मेहनत का कंक्लूजन कुछ भी नहीं होने वाला है. Why? Because we belongs to a very poor family. हमारा बैकग्राउंड कैसा है? गरीबी से है. And poverty itself is a stigma. पावर्टी अपने आप में एक कास्ट है, एक जाति है. अब देखिए, व्हाई नॉट ऑर्गेनाइज योरसेल्फ? ऑर्गेनाइज मींस यूनाइट. ऑर्गेनाइज मींस यूनाइट. ऑर्गेनाइज योरसेल्फ इनटू अ कोऑपरेटिव. कोऑपरेटिव माने अ ग्रुप ऑफ पीपल, एक संगठन बनाना. आई आस्क अ ग्रुप ऑफ यंग मैन हु हैव फॉलन इनटू द वीसियस सर्कल ऑफ मिडलमैन हु ट्रैप देयर फादर्स एंड फोरफादर्स. Cooperative, a group of people. एक संगठन बनाना. The writer asked कि why not organize yourself into cooperative? कि तुम लोग एक cooperative क्यों नहीं बनाते हो, एक संगठन क्यों नहीं बनाते? Choose your leader. एक ऐसा leader बनाओ जो तुम लोग के लिए क्या कर सके, fight कर सके, आपके rights की रक्षा कर सके. फिर क्या हुआ, क्या जवाब मिला भाई मुकेश का?
cooperative, ask a group of young men who have fallen into the vicious. Vicious, immoral. What is the meaning of vicious? It is immoral, unethic, illegal. जब मैंने कुछ नौजवान बच्चों से पूछा कि बच्चों ऐसा है कि आप अपने लिए एक कोऑपरेटिव बना लो, मेक अ कोऑपरेटिव, एक संगठन बनाओ, ठीक है, जो आपके लिए काम करे, और वो कैसे बच्चे थे, वो कैसे युवा थे, who have fallen into a vicious circle of middlemen, who trapped, middlemen माने दलाल होता है, middlemen, दलाल, agent, एजेंट. जब दो लोगों के बीच में कोई तीसरा आ जाता है ना, और गलत सलत र्यूमर स्प्रेड करता है, दलाली का काम करता है, दैट इज कॉल्ड मिडिल मैन हु ट्रैप्ड. ट्रैप मीन्स चीटेड. द मीनिंग ऑफ ट्रैप माने चीटेड. हु ट्रैप्ड देयर फादर्स एंड फोर फादर्स. ओ माय गॉड, व्हेन आई आस्क अ क्वेश्चन टू यंग पीपल ऑफ दिस सोसाइटी जिनके फादर्स और फोर फादर्स ट्रैप्ड हो चुके थे, किसके द्वारा, मिडिल मैन के द्वारा, बिचौलिए के द्वारा, दलालों के द्वारा, ठीक है, एंड फोर फादर्स, इवन इफ वी गेट ऑर्गेनाइज वी आर द वन हु विल होल्ड अप. होल्ड अप का मतलब होता है ड्रैग्ड. ड्रैग्ड मीन्स खींचा जाना, घसीटा जाना. जब मैंने उन बच्चों से पूछा कि भाई आप लोग अपने लिए कोऑपरेटिव क्यों नहीं बनाते, एक संगठन क्यों नहीं बनाते, देन दे सेड, व्हाट वाज देयर रिप्लाई, लिसन द रिप्लाई, इवन इफ वी गेट ऑर्गेनाइज्ड वी आर द वन हु विल होल्ड अप बाय द पुलिस. व्हाट दे सेड, व्हाट वाज द रिप्लाई ऑफ दैट पर्सन. Even if we are organized, अगर हम भूल से भी कभी organized हुए, what police will do? Police वाले आएंगे, उन्हें drag करेंगे, खींचेंगे, और उन्हें क्या करेंगे? जेल में भेज देंगे. Without any reason, without any complaint. भाई अमीरों पे तो उनका बस चलता नहीं है, है ना? तो जो गरीब बिरादरी के, जो गरीब तबके के लोग हैं, उनके ऊपर सबका बस चलता है. उनके पर हम चार्जेस लगा सकते हैं, ठोक सकते हैं, लीगली, इलीगली, और उनको अवैध करार करके हम उनको जेल में भेज सकते हैं. ओके, इवन इफ वी ऑर्गेनाइज वी आर द वन हु विल बी हॉल्ड अप बाय द पुलिस, बीटन एंड ड्रैग्ड टू जेल फॉर डूइंग समथिंग इलीगल. पुलिस वाले आएंगे और हमारे ग्रुप को देख के, हमारे संगठन को देख के क्या करेंगे, हमें होल्ड अप करेंगे, खींचेंगे, मारेंगे, पीटेंगे, और बेवजह इलीगल चार्जेस लगा के क्या करेंगे, जेल में हमें डाल देंगे. To jail for doing something illegal. They say there is no leader among them, no one who could help them see things differently. They are dying for their rights, to get their rights. The people who belongs to poor society, they are dying for their rights. They are in search of their leader. उन्हें एक ऐसे लीडर की तलाश है जो उनके लिए क्या कर सके, लड़ सके, जो उनके राइट्स की रक्षा कर सके, जो उनके लिए कभी भी खड़ा हो सके. They say there is no leader among them, no one who could help them see things differently. Their fathers are as tired as they are. The result is zero. The young man knew very well कि उनके माँ बाप भी थक गए, उनके डिमांड्स कभी पूरे नहीं हुए, उनके ड्रीम्स कभी फुलफिल नहीं हुए. तो जिस तरह से उनके फोर फादर्स और फादर्स थक गए, चुप हो गए, शांत हो गए, तो उन्हें भी क्या करना है, शांत हो जाना है, उन्हें भी चुप हो जाना है. क्यों? क्योंकि उनके लिए फाइट करने वाला, देयर इज नो वन, नॉट अ सिंगल पर्सनालिटी वाज देयर टू फाइट फॉर सच टाइप ऑफ पीपल. देयर फादर्स आर एज टायर्ड एज दे आर. पेरेंट्स तो थक ही गए बेचारे, है ना? Their parents were unable to fulfill their desire, fulfill their task. तो जब माँ बाप के desires पूरे नहीं हुए, तो हमारे desires कैसे पूरे होंगे? तो माँ बाप भी थक गए, तो जो माँ बाप थक गए, तो उनके बच्चों को भी थकना ही था. वो जानते थे कि हमारा भी कुछ होने वाला नहीं है. हम कितना भी युद्ध कर लें, कितना भी लड़ लें, कितना भी स्ट्रगल कर लें, हमारे लिए कोई लड़ने वाला नहीं है. We don't have any leader in the society. हमारे लिए आगवानी करने वाला कोई नहीं है.
दे टॉक एंडलेसली इन स्पिरल, स्पिरल माने घुमावदार लच्छेदार, स्पिरल दे टॉक endlessly in a spiral that moves from poverty. This is very good lines, please underline over it, underline this paragraph is very important. They talk the people of the society who belongs to poor family, like Mukesh, like Sahabe Alam, like Savita, like grandmother, like grandfather. They talk endlessly in a spiral that moves from poverty, garibi. ये अपने आप में एक पहचान है, गरीबी, poverty to apathy means yes, indifference. What is the meaning of apathy? Indifference. Okay, indifference माने जिसे हम बोलते हैं उदासीनता. What is the meaning of उदासीनता माने no hope, no rage. No feelings. हम उदासीन हो गए, यानी हमारे अंदर कोई होप नहीं है आगे बढ़ने की. नो डिजायर, अब सब कुछ खत्म हो गया. फिनिश एवरीथिंग, वाई टू वर्क, काम करते करते थक गए लेकिन रिजल्ट जीरो ही होना है, तो वर्क करने से कोई फायदा तो है नहीं. तो एक तो वो पहले ही बेचारे कैसे हैं, पावर्टी से जूझ रहे हैं. पावर्टी चेंज इन टू एपथी. Apathy माने indifference माने उदासीनता. ओके, apathy to greed. Poverty change to apathy. Apathy change to greed. जब आदमी उदास हो जाता है, परेशान हो जाता है, हताश हो जाता है, जब उसका मूड एकदम gloomy मूड है, जब लगता है कि अब no life, कोई रास्ता नहीं है, तो उसके अंदर क्या जागता है, greed, लालच. जब पेट में भूख लगती है ना, तो सारे अच्छी अच्छी बातें, यू नो, सारे जो सभ्यता और संस्कृति की जो बातें हैं, सब पीछे चला जाता है. तब लगता है, तब एक हमारी एक टास्क क्या रहता है, कैसे भी हमें अपनी भूख को क्या करना है, मिटाना है. पावर्टी एपथी, एपथी इनटू ग्रीड. जब आदमी अपनी आवश्यकताओं की पूर्ति नहीं कर पाता है, तो उसके अंदर क्या टेम्पटेशन होता है, टेम्पटेशन ग्रीड में चेंज होता है. ग्रीड माने लालच. तुम्हारे पास ये है, मेरे पास ऐसे क्यों नहीं है, तुम अमीर हो, तुम बड़ी बड़ी गाड़ियों में चलते हो, हमारे पास कुछ भी नहीं है. तो दैट इज ग्रीड, एक लालच आता है. और फिर लालच फ्रस्ट्रेशन और डिप्रेशन में चेंज होता है, गुस्से में चेंज होता है. ओके, ग्रीड एंड टू इनजस्टिस, एंड ग्रीड चेंज इनटू इनजस्टिस. जब आदमी लालची बन जाता है, जब उसके अंदर लालच आ जाता है, तो वो फिर न्याय अन्याय में कोई अंतर नहीं कर पाता है. देयर इज नो डिफरेंशिएशन इन बिटवीन जस्टिस एंड इनजस्टिस. व्हाई? बिकॉज़ द मैन इज सफरिंग फ्रॉम टेम्पटेशन, ग्रीड. नाउ कम अगेन, आई एम गोइंग टू रिपीट इट. इस पैराग्राफ में क्या बताया गया है कि पावर्टी अपने आप में एक अभिशाप है. पावर्टी चेंज, आदमी गरीब है तो गरीबी अपने आप में एक व्हाट टू से अभिशाप है, एक परेशानी है, एक ट्रबल है. This is the cause of trouble. This is the cause of all indifferences. जब आदमी की desires पूरी नहीं होती है तो गुस्सा आता है. गुस्सा आता है तो it change into apathy. Apathy change into greed. Greed change into temptation. Temptation change into injustice. लालच बुरी बला है. लालच अंदर आ गया तो फिर न्याय अन्याय कुछ भी सामने नहीं रह जाता है. और एनी हाउ हमारा टास्क क्या रहता है, जस्ट टू फुलफिल आवर डिजायर. ओके, हमारे डिजायर नहीं पूरे, नो प्रॉब्लम. आई एम नॉट वरीड अबाउट माय विल, माय डिजायर, माय डेस्टिनेशन. ओनली आई एम वरीड अबाउट माय चिल्ड्रन डेस्टिनेशन. तो वी आर कर्टलिंग आवर डिजायर एंड फुलफिलिंग द ड्रीम ऑफ आवर चिल्ड्रन. दिस इज द मिशन ऑफ एवरी पेरेंट्स, चाहे वो पेरेंट्स गरीब है चाहे वो अमीर है. हर माँ बाप यही सोचता है, जरूरी थोड़ी है कि एक जो चोर है पिता, तो वो सोचता है कि मेरा बेटा भी चोर ही बनेगा. नॉट लाइक दैट. वो क्या चाहेगा, वो चोर नहीं बने, मैं अपने बच्चे को चोर नहीं बनाऊंगा, बहुत अच्छा, बहुत बड़ा अधिकारी बनाऊंगा. तो इसे आपको दिमाग में बिठा के रखना है. इस पैराग्राफ में क्या बताया है, इट इज वेरी गुड लाइन्स, अंडरलाइन ओवर इट. दे टॉक इन टू स्पिरल From poverty to apathy to greed and to injustice. जब लालच आ जाता है तो अच्छे बुरे का जरा भी
इल्म नहीं रहता इंसान के दिलो दिमाग में, बच्चों ध्यान रखना इस बात को. ओके, लिसनिंग टू देम, यहां देम किसके लिए है? द सोसाइटी ऑफ द पीपल, द सोसाइटी ऑफ द पुअर पीपल. यहां पे राइटर हैं जिनसे राइटर बात कर रही हैं. लिसनिंग टू देम आई सी टू डिस्टिंक्ट, डिस्टिंक्ट क्लियर, क्लियर डिस्टिंक्ट माने क्लियर, टू डिस्टिंक्ट वर्ड्स. दिस इज द ओपिनियन ऑफ द राइटर विद द हेल्प ऑफ टॉकिंग, विद द हेल्प ऑफ इंटरक्शन विद द पीपल. She came to know that there are two types of world. दो तरह की दुनिया है. कौन कौन सी भाई? One of the family caught in a web. Web का मतलब होता है net, जाल, spiral net. Okay. One of the family caught in a web of poverty. एक तो वो परिवार है, एक वो दुनिया है जिसमें लोग तो रहते हैं बट दे आर सफरिंग बाय पॉवर्टी. बर्डन, बर्डन माने हैवी लोड, एक बोझा है, एक बर्डन है. बर्डन बाय द स्टिग्मा, स्टिग्मा व्हाट इज द मीनिंग ऑफ स्टिग्मा? कलंक. ओह यस, मार्क ऑफ डिसग्रेस. सर वॉइस इज नॉट क्लियर, आवाज नहीं जा रही है क्या? कोई दिक्कत आ रही है? इट इज क्लियर. आ रही है बच्चा? ओके ओके, यस मैम इट इज क्लियर. हां बच्चे, तो बाय द स्टिग्मा, स्टिग्मा मींस मार्क ऑफ डिसग्रेस, दैट इज कलंक. पॉवर्टी, गरीबी क्या है? एक कलंक है, एक स्टिग्मा है. व्हाई इट इज स्टिग्मा? It is a burden. Why it is a burden? Because we are not able to fulfill our destination, our task, our will, our desire, our dreams. क्यों? क्योंकि हम poverty से belong करते हैं, क्योंकि हम poor family से belong करते हैं, इसलिए हमें dreams देखने का भी अधिकार नहीं है. We don't have right to see the dreams. ये गलत है, गलत है, गलत है. इट इज रॉन्ग माई डियर चाइल्ड. सपने कोई भी देखता है ना? यही थोड़ी है कि सपने देखने का अधिकार केवल अमीरों को ही है, हमें और आपको नहीं है. वी हैव द राइट्स, वी हैव द राइट्स टू सी द ड्रीम्स. और जगी हुई खुली हुई आंखों से भी हम सपने देख सकते हैं. जरूरी नहीं कि सपने देखने के लिए बिस्तर पे ही जाना हो. एज इफ आई कैन से वेरी आई कैन से डेफिनेटली दैट यू पीपल आर not in the class. Yeah, at present you are in the class, at present you are in my touch, as I feel so that I can see your faces. Physically you are there, but mentally where you are roaming, I don't know. Hai ki nahi hai bhai? Man jo hai hamara belagam ghoda hota hai, badi tezi se bhagta hai bacche, to use kya karna padta hai? Whip, kode dene padte hain, use khichna padta hai, उसे मारना पड़ता है, उसे कंट्रोल में करना होता है. ओके, तो इट इज अ स्टिग्मा इटसेल्फ. पॉवर्टी इज अ स्टिग्मा, इट इज अ बर्डन ऑफ कास्ट इन विच दे आर बॉर्न. अर्लियर आई टोल्ड यू दैट पॉवर्टी इज अ स्टिग्मा, पॉवर्टी इज अ कास्ट इटसेल्फ. ये एक बिरादरी है, एक जाति है. The other a vicious circle of the साहूकार्स. तो एक बिरादरी कौन सी है? गरीबों की बिरादरी है according to writer. और दूसरी बिरादरी किसकी है? See, the other a vicious, vicious माने immoral, illegal. बेटा ऐसा है ना कि whenever I am delivering my lecture in the class, mind you, have a pencil, have a pen. Whatever I am saying, giving you lots of meanings of the words, please note it down on your book only. अपने pages को एकदम उल्टा सीधा नीला पीला काला करो. I don't want to see your pages white, neat and clean. आप जितना गंदा कर सकते हैं कर डालिए उसे.
with the help of my speech, and it will give you lots of help during your examination time when you don't get the time to see the dictionary. तो बेहतर होगा कि जो भी मैं मीनिंग्स आपको बताती हूँ प्लीज आप तुरंत उसे नोट कर डालें, अंडरलाइन करिए और उसे नोट कर डालिए. विशेष सर्कल ऑफ द साहूकार, द मिडल मैन. अब ये दूसरी बिरादरी कौन सी है? साहूकारों की है. मिडल मैन बिचौलियों की है, जो दलाली का काम करते हैं, जो गलत सही रूमर स्प्रेड करते हैं. ओके, द पुलिसमैन ऑफ कोर्स, इनके बारे में हम कोई कमेंट नहीं करेंगे. नो नीड टू कमेंट. ओके, द पुलिसमैन, द कीपर्स ऑफ लॉ, द लॉयर्स, जो बैठे बिठाए झूठ को सच और सच को झूठ साबित करने में माहिर होते हैं. होते हैं कि नहीं होते हैं? होते हैं ना? Yes, होते हैं. होते हैं बच्चे? तो yes, ma'am. हाँ, yes. सर्कल ऑफ साहूकार, द मिडल मैन, द पुलिसमैन, द कीपर्स ऑफ लॉ, द ब्यूरोक्रेट्स. ब्यूरोक्रेट्स माने तानाशाही. हम ही हम हैं, है ना? हम की भावना है, मैं ही मैं हूं. दैट इज कॉल्ड तानाशाही, लाइक अ हिटलर. मैंने जो फरमान जारी कर दिया मैंने कर दिया, यू हैव टू फॉलो इट. अब मरो चाहे जियो, तुम्हें करना है मैंने करना है. ओके, दैट इज कॉल्ड ब्यूरोक्रेट्स. एंड द पॉलिटिशियंस, ऑफ कोर्स द राजनीतिज्ञ, द पॉलिटिशियंस, जो शायद ही कभी सच बोलते हो. डोंट माइंड, यू नो, इट इज रिटन इन द बुक, अकॉर्डिंग टू बुक. यू नो, पॉलिटिशियंस की छवि क्या होती है? यही छवि होती है ना कि अरे यार, ये सत्ता में आने के लिए दे कैन डू एनीथिंग. यू नो, जब तक जीतेंगे नहीं, डोर टू डोर जाएंगे, माई बाप आपके लिए ये कर देंगे, आपके लिए वो कर देंगे, ये कर देंगे. आफ्टर दैट, जीतने के बाद, सत्ता में आ जाने के बाद, फिनिश एवरीथिंग, गॉन विद द विंड. रात गई, बात गई. तो आप सोचिए कि ये जो दूसरी बिरादरी है ना, उसमें सोसाइटी के कितने बड़े बड़े दिग्गज लोग रह रहे हैं. लाइक साहूकार, मिडलमैन, पुलिसमैन, कीपर्स ऑफ लॉ, द ब्यूरोक्रेट्स एंड द पॉलिटिशियंस. ओके, एंड दे थिंक, दीज पीपल थिंक्स दैट दे आर द प्रोमिनेंट पर्सनैलिटी ऑफ द सोसाइटी. कि सोसाइटी लोगों की मदद के बगैर नहीं चल सकती, एज दे थिंक. और ये कितनी सोसाइटी की हेल्प करते हैं आप अच्छी तरह से जानते हैं. नहीं जानते हैं तो कोरोना काल में आपने जीता जागता उदाहरण देख लिया होगा कि किसने क्या किया और क्या नहीं किया. ओके, टुगेदर दे हैव इम्पोज्ड माने होता है बच्चे बर्डन विद फोर्स. बर्डन विथ फोर्स, फोर्सली किसी चीज को लागू किया जाना. आपको करना है मैंने करना है, आपका मन हो चाहे ना हो. अभी आपका मन हो या ना हो, आप बैठे हुए पढ़ने के लिए बैठे हुए हैं. गेटिंग बोर? बोर तो नहीं हो रहे हैं ना? मैम, बोर होना भी नहीं बच्चे. एटलीस्ट आपको अपनी सिटिंग स्टेमिना इंक्रीज करनी है. ओके, अब देखो, टुगेदर दे हैव इम्पोज द बैगेज. इम्पोज माने बर्डन विद फोर्स, द बैगेज माने लोड, भार, बोझा. हाँ, यस यस यस, लोड, बैगेज ऑन द चाइल्ड दैट ही कैन नॉट पुट डाउन बिफोर ही इज अवेयर. इन तमाम लोगों ने मिलके बच्चे के शोल्डर पे ढेर सारा बोझा लाद दिया है, बर्डन दे दिया है. तुम गरीब हो, तुम्हें इसी सर्कल में रहना है, इसी सर्कल में जीना है. हम जो कहेंगे, माने वी आर द ब्यूरोक्रेट्स ऑफ द सोसाइटी, वी आर द कीपर्स ऑफ लॉ, वी आर द मेन पर्सनैलिटी ऑफ द सोसाइटी. वॉट एवर आई से, यू हैव टू फॉलो इट. आपको फॉलो करना है, मन हो चाहे ना हो. ओके, बैगेज ऑन द चाइल्ड दैट ही कैन नॉट पुट डाउन बिफोर ही इज अवेयर. इससे पहले कि वो जागरूक होता बेचारा, बच्चे को पता भी नहीं कि व्हाट इज द मीनिंग ऑफ पॉवर्टी, उससे पहले ही ढेर सारा बर्डन
बैगेज बर्डन उसके शोल्डर पे दे देना है. इम्पोर्ट द बैगेज ऑन द चाइल्ड दैट ही कैन नॉट पुट डाउन बिफोर ही इज अवेयर. जब वो जागरूक होगा है ना तभी तो इन समस्याओं का सामना करेगा. बेचारा नन्हा सा बच्चा है, उसने देखा कि उसके फादर और फोर फादर्स बैंगल मेकिंग का काम करते थे, तो मेरा भी यही काम है, मेरा भी यही ड्रीम है, मेरा भी यही सपना है. सपना तो कुछ और है लेकिन मुझे भी वही करना है जो मेरे फोर फादर्स किया करते थे. आई कैन नॉट ड्रीम ऑफ एनी अदर बिजनेस क्योंकि मैं दूसरा बिजनेस कर ही नहीं सकता ना. दूसरे बिजनेस को करने के लिए आई नीड मनी. और वेयर टू गेट द मनी, पैसा आएगा कहां से? वेयर टू गेट द मनी, दिस इज द डिफिकल्ट टास्क फॉर अस. Cannot put down before he is aware. He accepts it as naturally as his father. और इन तमाम समस्याओं को, तमाम बर्डन को वो बच्चा भी उसी तरह से ग्रेस्प करता है जैसे कि उसके फादर्स और फोर फादर्स ने किया. भाई उसके फादर्स और फोर फादर्स ने भी सरेंडर कर दिया पॉवर्टी के आगे, ये बच्चा भी सरेंडर कर लेता है. उसे भी पता है कि कुछ होने वाला नहीं है हमारे लिए. आई डोंट हैव एनी लीडर, आई डोंट हैव एनी गार्डियन टू हेल्प मी टू हेल्प अस. भाई कोई ऐसा नहीं है जो हमारे लिए आगे बढ़ के बात कर सके, हमारी आगवानी कर सके. तो बेहतरी इसी में है कि हम भी वही करें जो हमारे फोर फादर्स ने और फादर्स ने किया. टू डू एनीथिंग एल्स वुड मीन टू डेयर. मतलब हाँ बच्चे क्या, हेलो हेलो बच्चे शांत हो जाओ प्लीज. आई नीड योर सम टाइम यू नो टू डू एनीथिंग. कीप क्वाइट बेटा. वो एकदम सेम बराबर वाला हमने के ग्रीन कलर के दे. ए मैम समवन हैड टर्नड ऑन हिज माइक बाय मिस्टेक. प्लीज माय डियर चाइल्ड स्विच ऑफ ऑफ करो, म्यूट कर दो प्लीज. और भोजपुरी में डोंट टॉक इन भोजपुरी माय डियर चाइल्ड, स्पेशली इन इंग्लिश क्लास एंड यू पीपल आर टॉकिंग इन भोजपुरी. 4 जीबी रैम 8 मेगापिक्सल फ्रंट कैमरा. एक्सक्यूज मी मैम. हां यस प्लीज डू टर्न ऑफ ऑल. 13 प्लस 2 पीछे. प्लीज डू टर्न ऑफ ऑल माइक. 15 प्लस 2 मैम देयर इज ऑप्शन यू कैन टर्न ऑफ द माइक ऑफ ऑल स्टूडेंट्स. बढ़िया बैठे 4000 हमारे 4000 एम्पीयर के बैटरी है और 5000 के. देखो कितने प्यार से भोजपुरी बोल रहे हैं. सी द कंडीशन ऑफ द चिल्ड्रन. शेम ऑन यू. शेम ऑन यू. अब अच्छा ठीक है लेट मी फिनिश. वेट कीप क्वाइट लेट मी फिनिश माय चैप्टर. थोड़ा सा पोर्शन बाकी है माय डियर. सपोर्ट मी. हां यस To do anything else would mean to dare. उन बच्चों ने युवाओं का कहना क्या था राइटर से कि अगर हम to do something else means to accept the challenge. हिम्मत होनी चाहिए ना समाज से लड़ने के लिए, चैलेंज को एक्सेप्ट करने के लिए. You need a daring. आपके अंदर dare होना चाहिए कोई भी टास्क को करने के लिए. And it is not easy. It is not easy, you know. To accept the challenge. Dare. And daring is not part of his growing up. And daring is means not growing up. Ab bade ho gaye. Ab 12th mein aage. Iska matlab ye thodi hai ki you are daring personality. No. Kabhi kabhi to buddha ho jata hai aadmi. Lekin uske andar daring nahi hoti hai. Chunauti swikar karne ki himmat nahi hoti hai. Aur kabhi kabhi chhota bachcha bhi itna daring baat kar jata hai ki sharm aa jati hai khud ko. So if you want to survive in the society, it is my funda, it is my motto, if you want to survive in the society, accept the challenge. चुनौतियों को स्वीकार करना सीखो. अगर जीना है तो चुनौतियों से डरना नहीं है. And poverty is not a stigma. आप उससे लड़िए और उसे get rid होने की कोशिश करो. It is not essential part कि हमारे fathers और forefathers ने जो किया वही हम भी करेंगे. It is not necessary. And daring is not part of his growing up. When I sense a flash, I writer. I mane writer. When I sense a flash, flash mane brightness. Flash means brightness.
flash brightness of it in Mukesh, I am cheered. When I saw the brightness in the eyes of Mukesh, I was really so happy. What?